Good morning, Holy Spirit, we love you. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We love you. Thank you, Jesus. सुबह सुबह आपके घर में आने के लिए मौका दिए प्रभु को यीशु मसीह को धन्यवाद करते हैं. Early morning, God has given us opportunity once again to come to your home. We thank God. सुबह सुबह प्रभु के चरणों में बैठने के लिए मौका दिए प्रभु को धन्यवाद. Early morning, God gives us opportunity to sit at His feet. We worship and thank God. I am प्रार्थना करें. Shall we pray? Jesus, thank you, Lord. Thank you, Lord. स्वर्गीय पिता हम धन्यवाद करते हैं. हेवनली फादर वी थैंक यू. आपके चरणों में हम आते हैं. वी कम टू योर फीट. हमारे जीवन का सबसे उत्तम समय है. मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम ऑफ गॉड. जब हम आपके चरणों में आते हैं. व्हेन वी कम इनटू योर होली प्रेजेंस. सारे लोगों को आपके हाथ में देता हूं. वी गिव ईच एंड एवरी पर्सन इनटू योर हैंड्स. आज हमसे आप बातें करिए प्रभु जी. स्पीक टू अस गॉड. आपकी महिमा हमारे द्वारा प्रकट होने दे. मे यू बी ग्लोरीफाइड थ्रू आवर लाइव्स. थैंक यू लॉर्ड फॉर डूइंग इट. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Yeshu ke naam se mangti hu. Amen. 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 I am ek vachan ko padhenge. Bhajan Sahita 27. Uska pehla vachan. Psalms 27. Bhajan Sahita. Psalms 27 verse 1. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Yehovah Parmeshwar mera jyoti aur mera udhar hai. मैं किससे डरूं? यहोवा मेरा जीवन का दृढ़ गढ़ है, ठहरा है, मैं किससे भय खाऊं? आज हमारा विषय है कैसे हम डर पर, डर जो कोरोना वायरस के है उसके पर विजय पाए. How we can overcome worries and anxiety due to coronavirus shall we learn today? That's the title of my topic. जो वचन हम पढ़ा भजन संहिता 1-14 आप घर में पढ़िए. The word we spoke right now was from Psalms 27 verse 1. Please read it at home after the later on. ये दाऊद लिखता है. This psalm has been written by King David. दाऊद अपनी परिस्थितियों के बीच में ये भजन संहिता लिखता है. He has written this in the midst of his circumstances. हर व्यक्ति के जीवन में परिस्थितियों से गुजरना पड़ता है. Everyone goes through some situation or circumstances. Amen. Amen. दाऊद एक चरवाहा था. David was a shepherd boy. और उसी घर में शमूएल आके दाऊद को अभिषेक करता है. And prophet Samuel comes and anoints David in his home. और फिर अपने घर में और वो गोलियत को मारते हैं. आप जानते हैं घुमा-घुमा के मारे. After the anointing, we see how David kills Goliath. पांच पत्थर लेके गोलियत को मारते हैं. Though he had five stone, with one stone he hits and kills Goliath. Amen. Amen. उधर से दाऊद की परेशानी चालू होता है. From there we see David has become troubled. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. और दाऊद के बारे में देखते हैं चलवा गात गीत गाते हुए गाते राजा बन गया. Oh, as a shepherd he went on singing songs after songs and one day he became a king. 75 भजन संहिता को दाऊद लिखा है. King David wrote 75 psalms. अधिक भजन संहिता को लिखने वाला गाने वाला व्यक्ति है दाऊद. We see how David is the one who writes and sings psalms. कैसे अपने जीवन में जयवंत हुआ. How he became victorious in his life. कैसे उसके जीवन में ताकत और बल मिला. How did he get strength and power in his life. बहुत लोग उसके विरुद्ध बातें की. Many people came against him, spoke against him. और उसके जीवन में बहुत से समय दुविधाओं से जाना पड़ा. He had to go through a lot of troubles in his life. एक समय था शाऊल उसके पीछे मारने हत्या करने के लिए उसके पीछे लगा हुआ. There was a time when King Saul was after him to kill him. अपने घर में वो ठुकराया गया था. He was forsaken by his own family members. अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं, दुश्मन को भी प्यार करना मसीहा सिखाते हैं. अपनों को तो इस दुनिया में सब प्यार करते हैं,
दुश्मन को भी प्यार करना मसीहा सिखा। दूसरा कुरिन्थियों 4 उसका 8 से 10 पढ़ें। Shall we read 2 Corinthians chapter 4? 8 से 10, 8 to 10. 8 to 10. Thank you, Lord Jesus. We love you. We worship you. Your word is powerful, O God. उसका वचन शक्ति और सामर्थ्य से भरा है। दूसरा कुरिन्थियों 4 उसका 8 से 10। हम चारों ओर क्लेश तो भोगते हैं पर संकट में नहीं पड़ते, पर संकट में हम नहीं पड़ते। निरुपाय तो है, निरुपाय तो है, पर निराश नहीं होते, परंतु निराश नहीं होते। सताए तो जाते हैं, सताए तो जाते हैं, पर त्यागे नहीं जाते, पर छोड़े नहीं जाते। गिराए तो जाते हैं, गिराए तो जाते हैं, पर नष्ट नहीं होते, पर नष्ट नहीं होते। हम यीशु की मृत्यु को अपने देह में हर समय लिए फिरते हैं, यीशु का जीवन भी हमारे देहों में प्रकट हो, ताकि यीशु की जीवन हमारी देह में प्रकट हो। We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. Always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life of Jesus also may be manifested in our body. हमें आमेन। परमेश्वर की महिमा हमारी शरीरों के द्वारा प्रकट हो। That God's glory may shine through our body. हर व्यक्ति परिस्थितियों या परेशानी या टेंशन से जाते हैं। Many people, all people go through troubles and anxiety and fear. पर हमको और आपको उसमें फंसने का नहीं। But we need not be stuck up in all these things. हमेशा याद रखना, परिस्थितियां हमारे जीवन को अगला लेवल में लेके जाता है। Every circumstances and tests and trials take us to the next level of glory. प्रभु चाहता है कि हम अपनी comfort zone से बाहर निकलें। God expects us to come out of our comfort zone. हम अपनी आराम के मामला में रहेंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे। If we stay in our comfort zone, we won't go forward. पर हम आराम के मामले से बाहर निकलेगा, संघर्ष नहीं, पर प्रभु में बढ़ते रहेंगे, प्रभु हमें अगला लेवल लेके जाएं। When we move out of our comfort zone and be in God's presence, God will take us to the next level of blessing. क्यों दाऊद confident था, victorious था? Why was David very confident and victorious? मौत की जगह, पाप की जगह, शत्रुओं के सामने। When he met with death and enemies and troubles. भजन संहिता 27 में दो भाग में हम देख सकते हैं। We can divide Psalms 27 into two parts. Choices which he made. चुनौती जो दाऊद किया। Whatever choices which King David made. And the reward which is God. And the reward God gave him. जो पुरस्कार उसको मिला। And the reward God gave him. Amen. Amen. और आपको हमारे जीवन में अनेक चुनौतियां हैं। God has given us many choices in our life. अनेक अनेक बार प्रभु हमें चुनाव करने का मौका दिया। God has given us opportunity to choose what we require. हम रोबोट नहीं जन बनाए गए, ऐसा करो नहीं। We are not a robot to do this way. The instructions are not given for us to follow. हमको जबरदस्ती कुछ थोपा नहीं गया। God has not forced us to do something. पर प्रभु हमारी इच्छा दिया है। God has given us a self will. हमको एक सही चुनाव करने की इच्छा दिया है। We must always choose the right thing according with our will. Hallelujah. Hallelujah. कौन-कौन सा चुनाव है हमारे जीवन में? What are the choices that we can make? पहला बात salvation. We will learn from King David's life. First, he chose salvation. उद्धार। Salvation. उद्धार क्या है? What is salvation? मैं यीशु मसीह को चुनाव करता हूँ, वो मेरी उद्धार है। When I receive Jesus Christ into my life, that is वो मेरी चुनाव है। I get saved through that. यीशु ने मुझे चुनाव दिया है। God has given us a choice. Amen. Amen. Salvation का मतलब zoe life. The word for salvation is zozo. Zoe life. Zozo. बहुताय का जीवन। The abundant life. प्रभु यीशु मसीह ने हम यूहन्ना 10:10 कहते हैं, चोर रहता है चोरी करने, घात करने के लिए, नाश करने के लिए, पर यीशु कहता है मैं आया ताकि तू जीवन पाए, बहुतायत से जीवन पाए। The word of God says the thief comes to kill, steal and destroy, but I have come that you may have life and life in abundance. वो हमें उद्धार दिया है। First we have to choose salvation.
हमारा जिंदगी वो पूर्तिकरण करना चाहता है. He wants to complete our life. वो हमारी जीवन में चंगाई देना चाहता है. True salvation, He wants to give us health. और वो हमें सुरक्षा में रखते हैं. He wants to protect us. हमारा वो अच्छा चाहता, भलाई चाहता है. God always wants good in our lives. Salvation एक पैकेज है. Salvation is a package. उद्धार एक पैकेज है. जैसे आप टूर के लिए जाते हैं, एक पैकेज टूर रहता है. Just like you go on tour holidays, you get a package, holiday package. हम भी एक यात्रा में हैं. We are all in a journey of life. उद्धार के साथ प्रभु हमें एक पैकेज दिया है. With salvation, when we receive Christ, God has given us a package with that. हर चीज में हमारे जीवन में जो जो जरूरत है, सारी बातें प्रभु हमारे लिए करता है. Whatever we require, God then fulfills it after our salvation. हमें जब आप यीशु मसीह को स्वीकार करते हैं, when we believe in Jesus Christ, और अपना जीवन यीशु को देते हैं, when we give our life to Jesus, इसलिए हमारा पांचवा मुद्दा है, मैं यीशु में चालू किया, मैं यीशु में खत्म करूं. That is why the fifth motto of our fellowship is to begin with Jesus, to end with Jesus. और प्रभु हमें पांच आशीष देता है. When we receive salvation, we have five blessings. मैं उद्धार पाया हूँ. I get saved. मेरा जीवन को पूर्तिकरण में प्रभु पहुंचाता है. There is wholeness in my life. प्रभु मुझे चंगाई देता है. God gives me divine health. प्रभु मुझे सुरक्षा में रखता है. He preserves and protects me. मेरी सेवा करने के लिए दूत लोग हैं. There's always angels in charge of me. मेरा सब कुछ भलाई होगा. And I always feel the goodness of God. कितने लोग सुन रहे हैं? पांच बातें उद्धार के द्वारा, यीशु को स्वीकार करने के द्वारा पांच बातें आपको मिलता है. See what are the benefits that we get through our salvation? ये कोई दुनिया नहीं दे सकता. This the world cannot offer. ये लोग नहीं दे सकता. People cannot give you. यीशु मसीह आपको. Only Jesus can give you the salvation. मैं यीशु में परिपूर्ण हूँ. I am complete in Jesus Christ. यीशु मसीह के चुनाव मेरी जिंदगी को इस धरती पे आशीष करेगा और वो मुझे स्वर्ग में भी आशीष करे. Like David, I have to choose salvation so I may be blessed on this earth and blessed in heaven. दाऊद ने उद्धार पाया और अपना जीवन प्रभु के हाथ में दिया. King David chose salvation and surrendered his entire life to God. एशिया की किताब 39 उसका 6, 49 उसका 6. Let's read Isaiah 49 verse 6. एशिया 49:6. Indeed, he says, it is too small a thing that you should be my servant to raise up the tribes of Jacob and to restore the preserved ones of Israel. I'll give you as a light to the Gentiles, that you should be my salvation to the ends of the earth. उसी ने मुझसे यह भी कहा है. यह तो हल्की सी बात है. जो याकूब की गोत्रों का उद्धार करने और इसराइल के रक्षित लोगों को लौटा ले आने, इसराइल रक्षित लोगों को लौटा ले आने के लिए मेरा सेवक ठहरे. मेरा सेवक ठहरे. मैं तुझे जाति-जाति के लिए ज्योति ठहराऊंगा. मैं तुझे जाति-जाति को लिए ज्योति ठहराऊंगा. मेरा उद्धार पृथ्वी की एक ओर से दूसरी ओर तक फैल जाए, ताकि परमेश्वर यीशु मसीह की उद्धार दुनिया की एक कोना से दूसरी कोना तक फैल जाए. यहूदा यहूदी लोग को प्रभु वादा किया था. God promised the Jewish tribes कि वो ने वो ज्योति that he will give them light और उद्धार and salvation मसीहा के द्वारा through the Messiah Jesus Christ. इसलिए दाऊद बार-बार इसे बोलता था. Therefore the law taking David went on repeating. प्रभु मेरा ज्योति है. The Lord is my light. और मेरा उद्धार है. And my salvation. मैं किससे डरूं? Whom shall I fear? और पांच बार मेरे साथ बोलो. प्रभु मेरा ज्योति है. The Lord is my light. मेरा उद्धार है. And my salvation. मैं किससे डरूं? Whom shall I fear? प्रभु मेरा ज्योति. The Lord is my light. मेरा उद्धार है. And my salvation. मैं किससे डरूं? Whom shall I fear? प्रभु मेरा ज्योति. The Lord is my light. मेरा उद्धार And my salvation. मैं किससे डरूं? Whom shall I fear? Hallelujah. Hallelujah. कमांड जोर से बोलो. प्रभु मेरी उद्धार है. Say loudly with me. Lord is my light. मेरा
ज्योति है एंड माय सेल्वेशन मैं किससे डरूं whom shall I fear प्रभु मेरी उद्धार है लॉर्ड इज माय लाइट प्रभु मेरी ज्योति है एंड माय सेल्वेशन मैं किससे डरूं whom shall I fear हालेलुया हालेलुया कितने लोग सुन रहे हैं अपनी फेयर हियरिंग मी हमने चुनाव हमको चुनाव करने का वी हैव टू मेक अ चॉइस प्रभु ने मुझे चुन लिया God has chosen me. पर मेरी तरफ से क्या मैं यीशु को चुनाऊं? On my side, I must choose. क्या मैं यीशु को ग्रहण किया हूँ? Did I receive Jesus Christ into my life? क्या मैं यीशु के लिए जीता हूँ? Am I living for Jesus Christ? क्या मैं यीशु के लिए गाता हूँ? Am I singing for Jesus? मैं जो भी करता हूँ यीशु के लिए करता हूँ. Whatever I do, do I do for Jesus? इसलिए पॉलस कहता है. Saint Paul says. पाप के लिए मैं मर गया. I'm dead to sin. मैं दुनिया के लिए नष्ट हो गया. I'm dead to the world. पर मैं यीशु के लिए मसीहा के लिए जीता हूँ. I'm alive for Jesus Christ. क्या आज आप निर्णय लेंगे? Will you take a decision today? कि मैं यीशु के लिए जीऊँगा. That I will live only for Jesus. प्रभु यीशु मुझे एक जीवन दिया मैं उसके लिए जीऊँगा. God has given me one life and that one life I will surrender to Jesus. जो मुझे जीवन दिया मैं उसके लिए जीऊँगा. The one who gave me life I will live for. जब आप निर्णय लेगा प्रभु आपकी जीवन में आशीष करेंगे. When you take a decision, God will definitely. ये निर्णय आपका होने का है. It has to be your decision. ये निर्णय ये रास्ता आपको चुनने का है. You have to choose this. भले प्रभु दुनिया के बनाने से पहले आपको चुन लिया है. God has already chosen you before the foundation of the world. आपको निर्णय लेने का मैं प्रभु में चलूंगा. But you have to make a decision that I will walk in Jesus. God is my source. प्रभु ही मेरा आशीष है. Only Jesus is. दाऊद ने चुनाव किया. Blessing. David made a choice. मुझे दुनिया नहीं, मुझे ये नहीं, मुझे पाप नहीं, मुझे यीशु. I don't want the world. I don't want the sin. मुझे यहोवा चाहिए. मुझे यावे चाहिए. I want God Yahweh. क्या आज आप चुनाव करेंगे? Will you choose God? आज तक आप यीशु को नहीं जानते. Maybe you don't know Jesus. कोई आपको यीशु के बारे में नहीं बताया. Nobody has told you. आज इस माध्यम के द्वारा आप यीशु के बारे में सुन रहे हैं. This medium you have come to know Jesus. आज आप अपने हाथों को उठाकर आंखों को बंद करके यीशु को स्वीकार करेगा. यीशु आपके दिल में आएगा, आपके जीवन में आकर आपके जीवन को बदलेगा. If you lift up your hands and surrender your life to Jesus, Jesus will come into your life. Amen. Bless you. Yeah, amen. दूसरी बात. The second choice King David. दाऊद कहता है एक तेरी एक बात मैं चुनाव करता हूँ. King David says one thing that I desire of the Lord. मैं एक ही बात प्रभु से चुनाव करता हूँ. One thing I desire of the Lord. मत्ती 6 उसका 33. Matthew 6:33 says. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. पहले तू मेरे राज्य और नीति माता की खोज कर उसके साथ साथ मैं सब कुछ दूंगा. क्या प्रभु के बारे में सीखेंगे? Will you seek after God? मैं कई बार बोलता हूँ आप जितना यीशु को जानते हो उतना आप आशीष पाए. I always say how much you know God, that much you can get. यीशु मसीह को अगर इतना जानेगा आप इतना आशीष पाए. That much you get only that much blessing. इतना आप यीशु को जानेंगे इतना आशीष पाए. More blessing. इतना आप यीशु को जानेंगे so much more. इसलिए हर रोज मेरा मकसद एक ही है मैं यीशु को और जानूं. Every day there's only one goal of my life. I should know Jesus even more. यीशु मसीह मेरे लिए क्या किया? What did Jesus do for me? यीशु मसीह मेरे लिए बादलों में आने वाला है. He's coming soon for me. यीशु मसीह इस धरती में जीने के लिए सब कुछ मेरे लिए करके रखा है. Jesus has done everything for me, what I need for living a life here. I need to receive it. मुझे उसे पाने का है. I need to receive it. कब पाएंगे? When will I receive it? जब मेरा दिल और दिमाग खुलेगा. When my mind and my heart is open. प्रभु की प्रकाश मेरे जीवन में होगा. When God's light comes into me. जब मैं प्रभु की प्रकाश मेरे जीवन में होगा, मैं यीशु को जानने लगेगा. When I get the revelation of Jesus, I will know Jesus. जब मैं बाइबल को पढ़ूंगा, हर पन्ने में यीशु दिखने लगेगा. When I open the Bible, in every page I can see Jesus. पूरा बाइबल यीशु के नाम और यीशु की खजाने से भरा हुआ है. Every part of the Bible is filled with Jesus. क्या मुझे पाएंगे? Will you find this treasure? क्या हम उसके पीछे लगेंगे? Will you follow after Jesus? ताकि मैं दाऊद कहता है. David says. एक ही यत्न में मैं लगा हूँ. One thing I desire the Lord. कि मैं प्रभु के घर में निरंतर वास करूँ. That will I seek after, that I will dwell in the house of the Lord. मैं प्रभु के घर में वास करूँ. I will dwell in the house of the Lord forever. मैं प्रभु के साथ साथ बना रहूँ. I will be with Jesus all the time. साथ साथ हम तो चलते रहे, तेरा हाथ हाथ हम तो थामे रहे. साथ साथ हम तो चलते रहे, तेरा हाथ हाथ हम तो थामे रहे.
चाहे जहाँ भी हम जाएंगे, यीशु का नाम हम ले जाएंगे, हम सब ये को कर बोलेंगे, खुशियों से शोर मचा देंगे, हंगामा होवे जश्न मनाए, यीशु मसीह की जय गाए, हंगामा होवे जश्न मनाए, यीशु मसीह की जय गाए, सीटी बजाओ, ताली बजाओ, झूमो और नाचो, और आवाज उठाओ, सीटी बजाओ, ताली बजाओ, झूमो और नाचो, और आवाज उठाओ, मंदिर में हम आते रहे, तेरी जय जयकार हम करते रहे, तेरे मंदिर में हम आते रहे, तेरी जय जयकार हम करते रहे, चाहे जहाँ भी हम जाएंगे, यीशु का नाम हम ले जाएंगे, हम सब एक होकर बोलेंगे, खुशियों से शोर मचाएंगे, हंगामा होवे जश्न मनाए, यीशु मसीह की जय जाए, हंगामा होवे जश्न मनाए, यीशु मसीह की जय गाए। एक चीज मैं चुनाव करता हूँ, one thing I choose for myself, मैं निरंतर प्रभु के घराने में रहूं, to dwell in the house of the Lord forever, मेरे जीवन भर मैं यीशु के साथ बना रहूं, in my lifetime I want to just be in God's presence, मैं घर के अंदर यीशु के साथ रहूंगा, in my house I'll be in God's presence, मैं घर के बाहर जाऊंगा तो यीशु का गुण गाऊंगा, when I go out I will worship, I will sing God's praises, Luke 10 उसका 42, Luke chapter 10 verse 42 says, लुका सुसमाचार 10वां अध्याय 42, लुक चैप्टर 10 वर्स 42 सेज, परंतु एक बात आवश्यक है, परंतु एक बात आवश्यक है, उस उत्तम भाग को मरियम ने चुन लिया है, उसे छीना न जाएगा, जो उसे छीना न जाएगा। दो बहन थे, मार्था और मरियम, we see the word that there were two sisters, Mary and Martha, उनके घर यीशु मसीह आया, Jesus came to their home, मार्था व्यस्ती घर में कामों के लिए प्रभु की सेवा करके खाना खिलाने के लिए, Martha was busy doing all the housework and trying to feed Jesus, पर मेरी ने उत्तम बातें चुनी, उत्तम भाग को चुना, Mary took the best part, क्या किया मेरी ने, what did Mary do, यीशु के चरणों में बैठ, she sat at Jesus feet, उसके पैरों में सामने बैठ कर, she sat at Jesus feet, प्रभु के साथ समय निकाला, spend time with God, और यीशु मसीह कहता मरियम ने उत्तम भाग को चुना, Jesus commented and said, Mariam has taken the best part, आपकी व्यस्त वाला दुनिया से क्या आप समय निकालते हैं प्रभु के, take time from your busy schedule for मेरा God, प्रभु चाहता है कि आप उसके लिए समय निकालें, God expects that we take time for him, भजन संहिता 91 उसका 1 और 2 में है, Psalms 91 verse 1 and 2 promises us, 51 का 1 और 2, Psalms 91 verse 1 and 2, He who dwells in the shelter of the Most High God, abide in the shadows of the Mighty. I will say the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. जो परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहे, वह सर्वशक्तिमान के छाया में ठिकाना पाएगा। मैं यहोवा के विषय में कहूँगा, वह मेरा शरण स्थान और गढ़ है, वो मेरा परमेश्वर है, मैं उस पर भरोसा करूंगा। इस परिस्थिति के बीच में, in the midst of this situations, दुनिया सब डरे हुए, the world is so fearful, क्या परम प्रधान की छाया में ठिकाने में बैठेंगे, will you dwell in the shadow of the most high God, वो सर्वशक्तिमान है, abide in the shadow of the mighty God, उसकी आराधना करेंगे, will you worship the living उसकी God, उसकी स्तुति करेंगे, will you praise him, वचन पढ़ेंगे, read the word, मीडिया को छोड़कर, you just leave the social mobile media, को छोड़कर, leave the mobile, क्या आज आपका समय मोबाइल और टीवी पे है, is your time being robbed by social media and TV,
मोबाइल एंड टीवी मशीन आपको बचाएगा नहीं द मशीन कैन नॉट सेव यू पर परमेश्वर आपको बचाए बट जीसस कैन सेव यू ज्यादा से ज्यादा समय प्रभु के साथ बिताएगा प्रभु आपको आशीष करे स्पेंड मोर एंड मोर टाइम विद जीसस God will bless you. फिर आप डरेंगे नहीं. Then you will never be fearful. फिर आप कोई चीज का टेंशन नहीं लेंगे. Then you will not take tension. तब आपको मालूम है आपको संभालने वाला यीशु मसीह आपके साथ. Then you will know there's somebody who's taking care of you. That his name is. कोई वायरस आपको डराएगा नहीं. No virus can frighten you. कोई कमी घटी आपको डराएगा नहीं. No lack can trouble you. पुत्र जिसे आजाद करते वो आजाद है। The son said, free, you're free indeed. हम जब प्रभु के साथ और समय निकालता है हम आजाद है When you take time for God, you'll be free. वो मेरा जीवन का उत्तम समय और विजय देता है मुझे He gives me best of things and bless and victory. भजन संहिता 27 को हम पढ़ रहे हैं We are reading Psalms 27. घर में हर वाक्य को पढ़ना प्रभु आपको रेवलेशन देगा. Later on, please read the Psalms. God will give you revelation. आइए छठा वाक्य को पढ़ें. Come to verse 6. And now my head shall be lifted up above my enemies all round me. Therefore I'll offer sacrifice of joy in His tabernacle. I will sing praises to the Lord. यहोवा हाँ. अब मेरा सर मेरे चारों ओर के शत्रुओं से ऊंचा होगा मेरा सारे चारों ओर शत्रुओं से ऊंचा होगा और मैं यहोवा के तंबू में जय जयकार के साथ बलिदान चढ़ाऊंगा और उसका भजन गाऊंगा हे यहोवा मेरा शब्द सुन मेरी आवाज को सुन मैं पुकारता हूँ तू मुझ पर अनुग्रह कर और तू मुझे उत्तर दे तूने कहा है मेरे दर्शन की खोजी हूँ इसलिए मेरा मन तुझसे कहता है हे यहोवा तेरे दर्शन की मैं खोजी रहूं बस यहोवा के तंबू में जय जयकार के साथ की बलिदान धन्यवाद की बलिदान करूंगा Therefore, I will offer sacrifice of joy in His tabernacle. आप भजन गाऊंगा I will sing praises to him. क्या इन दिनों में हम प्रभु के विरुद्ध कुड़कुड़ा रहे? Are you grumbling against God? प्रभु के दासों के विरुद्ध कुड़कुड़ा रहे? Against God's anointed? लोगों के विरुद्ध कुड़कुड़ा रहे? Against people? अपनी घर में आप सबके आप चिड़चिड़ हो रहे? You are frustrated in your house? पर वो सब छोड़ के Leaving all this, forsaking this. प्रभु को आप धन्यवाद करें। If you begin to praise God and sing praises to God. प्रभु की महिमा करेंगे। If you give glory to God. आपका जीवन विजय होने वाला है। Then your life will be victorious. जय जयकार करने वाला है। You will always praise God. हारा हुआ दाऊद जय जयकार करने लगा। The defeated king went on praising God. प्रभु को धन्यवाद करने लगा। He went on thanking God for everything. धन्यवाद। यीशु मेरे राजा मेरे प्रभु मेरे धन्यवाद यीशु मेरे राजा मेरे प्रभु मेरे धन्यवाद आज कौन सा चीज आपको सता रहे What is troubling you? कौन सा चीज आपको डरा रहे What is frightening you and putting you down? दबा रहे Is trying to pull you down? चिंता मत करो प्रभु को धन्यवाद करो Don't take tension. सर्वशक्तिमान सर्वज्ञानी परमेश्वर This great omnipotent God आप जब प्रभु को धन्यवाद करेगा When you thank God. आप अपनी आंखें पर्वत की ओर उठाएगा Lift up your eyes to God. आप प्रभु को धन्यवाद करेगा And thank God. आपकी परिस्थिति आपकी टेंशन गिर जाएंगे All your tension Will come down. आपका जीवन आशीषमय हो। Your life will be full of blessings. आठवें वाक्य में कहता है। Verse 8 says. पढ़ो मत टाइम नहीं है। मैं परमेश्वर को स्वागत करता हूँ। I welcome God. मैं दर्शन उसकी खोजी बनूंगा। I will seek His face. मुझे इस धरती की कोई चीज नहीं मुझे यीशु चाहिए। I need God, not anything of this world. इब्रानियों 11 उसका 6 में लिखा है। Hebrews chapter 11 verse 6 says. वे अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है। God rewards those who diligently seek after. प्रभु की खोजी बनो। Be a seeker of God. क्या आप हर रोज प्रभु को खोजते हैं? Do you seek God every day? वो प्रभु को ढूंढते हैं? Do you search for God? खोजने वाले को वो प्रकट होगा। Those who seek after Him, God reveals Himself. आपके जीवन में कोई चारा नहीं यीशु को खोजो।
You have no way to go out. कोई आशा नहीं है. यीशु पे भरोसा रखो. Trust in God and जब आप यीशु पे विश्वास करेगा, when you have faith in God, यीशु आपके जीवन में उतरेगा. God will come down. वो आपको वही समान नहीं रहेगा. You will never be the same again. वो आपको आशीष करेगा. He will bless you. 11वां वाक्य में कहता है. Verse 11 says. या ओ दाऊद के समान हम कहें. Like David. Holy Spirit, पवित्र आत्मा मुझे सिखा. Teach me your way, O Lord. अपने अपने चीजों से मुझे भर. Fill me with your things. रोमियो 8 उसका 14 में लिखा है. Romans chapter 8 verse 14 says. जो पवित्र आत्मा के द्वारा अगुवा होते हैं, पवित्र आत्मा के द्वारा चलाए चलते हैं. Those who are led by the Spirit of God. वो परमेश्वर का बेटा और बेटी. Are called the sons of God. क्या पवित्र आत्मा के द्वारा अगुवाएं होते हैं? पवित्र आत्मा आपको डायरेक्शन देते हैं. Is the Holy Spirit leading and guiding you always? वो तब होगा जब आप पवित्र आत्मा को बुलाएगा. It happens only when you invite the Holy Spirit. हर रोज उठो बोलो गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट. Every morning get up and arise up and say good morning Holy Spirit. I need you Holy Spirit. आज का दिन आपने दिया मुझे. You are given this day. मैं आपके लिए चलूंगा. I want to walk आप for you. मेरे आगे चल, मैं आपके पीछे चलूंगा. Please go ahead of me. अगर आपका जीवन पवित्र आत्मा से भरा है, if your life is मैं बताऊं आपका जीवन हारने वाला नहीं जीतने वाला है. Your life will not be defeated, it will be victorious. आपको प्रभु जयवंत बनाएगा. God will make you victorious. Verse 13 में लिखा है. Let's go to verse 13. Oh hallelujah. पर दाऊद ने चुनाव किया. David made a choice. प्रभु पर आप प्रभु पे विश्वास करने के लिए. I will believe in God. क्या आपकी भरोसा दुनिया और दुनिया की बातें हैं? Is your faith in the world and things of this world? भले वो दुनिया आपको आज थोड़ा थोड़ा मदद करता होगा. Maybe that world will help you for some time. एक दिन वो दुनिया आपको छोड़ देगी. One day the world will forsake you. वो दोस्त आपको छोड़ देंगे. The friends will forsake you. वो परिस्थिति आपको गहराएगा. That circumstances will overpower. आप प्रभु और प्रभु पे विश्वास करेगा. But if you put your faith in God, सारी बीमारी वायरस नष्ट हो जाएगा. The virus disease will come to an end. आप जब destroyed, आप प्रभु पे भरोसा करेगा. If you put your 100% trust in God. लुका 1 उसका 37 में लिखा है. Luke 1:37 says. परमेश्वर के साथ सब कुछ संभव है. All things are possible with God. वो परमेश्वर मेरे साथ है. That God is with me. मेरे लिए भी सब कुछ संभव हो लेगा. Therefore, all things are possible for me. असंभव को संभव करने वाला. He makes impossible to possible. नामुमकिन को मुमकिन करने वाला. He makes impossible to possible. वो आपके साथ है. That same God is with you. फिर मैं और आप क्यों डरूं? So why do we fear? वो गाना है ना? क्यों मैं डरूं? Okay. हाँ. तू कभी न छोड़े मुझको. कैसे मैं डरूं? गाना को गाई. Sing that song. Hallelujah. हमें प्रभु डर की आत्मा नहीं. God has not given a spirit of fear. धैर्य सामत प्रेम और सही मन दिया. 14 वाक्य में लिखा है. The 14th verse says. Amen. Amen. वो हमेशा धीरज से प्रभु की इंतजार करता है. King David waited on the Lord and of good courage. Amen. Amen. क्या प्रभु पे रुके हैं? Are you waiting on God? क्या आपके अंदर प्रभु धीरज का फल दिया है? God has given you the fruit of patience. जब आप प्रभु के लिए रुकेगा, when you wait on God, प्रभु की महिमा को आप देखेंगे. You will see the glory of God. इशाया 40 उसका 31 40 Isaiah chapter 40 verse 31 says. प्रभु आपको उकाब के समान हाँ पढ़ेंगे. When we wait in the Lord, all renew our strength like an eagle. We will run and never be weary. We will walk and not faint. परंतु इशाया 40:31 हाँ परंतु जो यहोवा का बांट जोता है, वे नया बल प्राप्त करेंगे. आपको नया बल चाहिए? यहोवा का बांट जो यीशु मसीह की खोज की है. Do you need new strength? परमेश्वर की खोज ही बनी. Wait on God. हाँ. वे उकाबों के समान. वे दौड़ेंगे और श्रमित न होंगे. वे दौड़ेंगे. उकाब कह रहा है एकदम ऊंचाई पर. प्रभु आपको हर रोज ऊंचाई पर लेके जाना. Where does the eagle stay? Oh, very right on the top. उकाब के समान आपको बुलंदियों को छुलाना चाहता है. Like the eagle, you make you reach high scale heights. उकाब के समान आशीषों की बुलंदियों में लेके जाना चाहता है. Like an eagle, God will take you to the heights of blessings. पर हमारे पास समय नहीं. But we don't have time to wait. हम अपने जिस दुनिया में घुसे हुए हैं. We are so
dropped into our own world. हमें अपनी दुनिया से निकालकर प्रभु की दुनिया में जाएं. We have to come out of our world and get into God's world. जब प्रभु की दुनिया में जाएगा, बुलंदियों को प्रभु छुलाएगा. When we get into God's world, आँख देखा नहीं, scale great heights. आँख देखा नहीं, no eye seen. कान सुना नहीं, ear has heard. मन में विचार उठा नहीं. उस तौर से प्रभु आपको इस्तेमाल करना चाहता है. That way God want to utilize you. हम अपनी दुनिया से निकलकर या दुनिया की दुनिया से निकलकर यीशु की दुनिया में आएंगे. Will you come out from this worldly things? वो उनका के समान आपको नए ताजगी से भरेगा. God fill you with great strength. Amen. Amen. दाऊद ने 7 चुनाव किया. David made 7 choices. हमने सुना है आपको, क्या आप सुना? What are the choices? पहला उद्धार. First salvation. दूसरा प्रभु की उपस्थिति में बैठा. Second he spent well in the place of, on the house of God. प्रभु की उपस्थिति में बैठा. He spent time in the presence of God. तीसरा प्रभु के लिए गीत गाया. Third, he always sang praises to God. आनंद है मेरे यीशु के चरणों में. आनंद आनंद है. क्या यीशु के चरणों में बैठने के लिए आपको आनंद है? Do you feel joy to be in the presence of God? शुरू शुरू में आनंद नहीं होता, पर आस्ते आस्ते जब आप वो आदत बनाएगा, वो आनंद बन जाएगा. Maybe in the beginning you don't like it to sit in the presence of God, but later on it becomes a habit to sit in God's presence. चौथी बात, प्रभु की खोजी बनो. Fourth, be the seeker of God. पहले तू मेरे राज्य और न्याय की खोज करो, मैं सब कुछ तुझे दूंगा. Because God has promised, when you seek me and my kingdom, all things will be added unto you. आज कौन सी बात आपको कमी घटी लग रहा है? Where is your lack? खाना पीना कपड़ा या रहना. Do you lack food, clothing, shelter? रोटी कपड़ा मकान के पीछे मत भागो. Don't run after food, clothing and shelter. मैं कई बार लोगों को बोलता हूँ, रोटी कपड़ा मकान के पीछे मत भागो. Don't run after food, clothing and shelter. दुनिया रोटी कपड़ा मकान के पीछे भागते हैं. This world runs after food, clothing and shelter. हम यीशु के पीछे भागेंगे. We are the people who run after God. जब हम यीशु के पीछे भागेंगे, when we run after God, रोटी कपड़ा मकान मेरे पीछे आएगा. Food, clothing and shelter will follow. भलाई भजन संहिता 23 उसका 6 में है, भलाई या करुणा निरंतर तेरे साथ साथ बने रहे. Psalm 23 verse 6 says that therefore goodness and mercy shall follow me all the days of my life. मैं प्रभु का खोजी हूँ. I am a seeker of God. हर रोज मैं यीशु को खोजता हूँ. Every day I seek after God. जब मैं वचन पढ़ते मैं यीशु को खोजता हूँ. When we read God's word, that means we are seeking after बार God. बार-बार बोलते हैं काला अक्षर भैंस बराबर नहीं, ये काला अक्षर सामर्थ बराबर है. This word is not void and empty, but it is full of power. हमेशा पांचवा बात, प्रभु हमें अगुवाई करे. Fifth thing, we need the guidance of the Holy Spirit. I need to be led by the Holy Spirit. I always need to be led by the Holy Spirit. हर रोज बोलो पवित्र आत्मा मुझे अगुवा कर. Every day ask Holy Spirit please. मेरे हर कदम को पवित्र आत्मा अभिषेक कर. Anoint and ordain every step I take. आपकी कदमों को जब पवित्र आत्मा अभिषेक करेगा, आप हारेंगे नहीं, आप विजय होंगे. When every step of yours is anointed by Holy Spirit, you will not be defeated, you'll be victorious. छठा बात, प्रभु पे विश्वास करो. The sixth point. Step is to believe and have faith in God. दुनिया की चीजें पे विश्वास करेगा वो आपको धोखा देगा, पर यीशु पे विश्वास करेगा वो धोखा नहीं, वो छोड़ेगा नहीं, वो आपको आशीष करेगा. But if you believe in the world and things of the world, this world will deceive you. But if you believe in Jesus and put your trust in Him, He will lift you up. सातवां बात, यीशु में patiently इंतजार करो. Wait patiently on God. आप जो प्रार्थना किया प्रभु के सामने, वो अंधेर नहीं, एक दिन वो प्रार्थना की उत्तर आपको मिलने वाला. Prayers that you have made for so long before God, one day the answer will come. वो सवालों का जवाब अब तक नहीं आया, प्रभु अब उन सवालों को जवाब देगा, कोई दुनिया में दे नहीं सकता. Maybe the solution of whatever questions you've asked has not come yet, but it will definitely come. आज आपके जीवन में टेंशन है, कमी घटी है. Maybe there's tension, lack, fear. डर. Fear. हर बातें से आप उत्साहित है. You're excited about many things. वायरस के बारे में. You're anxious about virus. किसी को बोलो छोड़ दो यार. Leave it. इन सात बातों में लगे रहो. Be with the seventh thing what David आपका chose. आपका जीवन विजय होगा. It will be victorious your life. और आपके द्वारा हजारों लोग विजय पाएं. And through you many will receive victory. आइए हम जल्दी से प्रार्थना में जाएं. Shall we get into prayer? पास्टर सेलिन हमें प्रार्थना में अगुवाई करें. Shall we pray? Did you like the word of the Psalms 27? आज की भजन संहिता 27 घर में पढ़िएगा. It was fantastic. बहुत ही अद्भुत है. Because we saw what choices David made. जो चुनाव दाऊद ने किया. The seven choices. सात चुनाव. So it says. उसी तरह वो कहता है. He could overcome.
वो उस पर ऊपर आया. Every fear, हर डर, every anxiety, हर बात चिंतित वाले बात, every worries, हर चिंताएं, all things he could bear with. वो सब कुछ सह लिया. His father and mother forsook him. उसका अपना माँ बाप ने त्याग दे दिया. But God blessed him. पर परमेश्वर ने उसे आशीष किया. Why did all the blessing come upon him? क्यों दावत के ऊपर वो आशीष आया? He was exalted. अब वो उठाया गया. He was honored. वो आदर मिला उसे. He is anointed. वो अभिषेक किया गया. God blessed him. परमेश्वर ने उसे आशीष किया. Why did all blessings come upon him? क्यों सारी आशीष उसके ऊपर आया? In the time of calamities. और परिस्थितियों के बीच में. Because he did the seven choices he made in life. उसने सात चुनाव किया. Shall we also make good choices? क्या हम सही चुनाव करेंगे? Come, let us pray. आइए प्रार्थना करें. First of all, we shall pray. पहले हम प्रार्थना करें. As Psalms 27:1 says. भजन संहिता 27 उसका एक कहता है. David said, Lord is my salvation. प्रभु मेरा उद्धार है. Today we'll pray for our salvation. हम अपनी उद्धार के लिए प्रार्थना करें. Of our household salvation. हमारा सारा घराना का उद्धार. Acts 16:31 says. प्रेरित 16 उसका 31 में लिखा है. If you believe. अगर तू विश्वास करेगा. You and your household shall be saved. तू और तेरा घराना तेरा जाति उद्धार पाए. We'll pray for our children's salvation. हमारे बच्चों के उद्धार के लिए प्रार्थना. Salvation of our spouse. हमारी पति पत्नी के उद्धार के लिए प्रार्थना. Neighbors. पड़ोसी के लिए उद्धार प्रार्थना करें. Relatives. रिश्तेदारों के लिए उद्धार के लिए प्रार्थना करें. हमारा देश के लिए प्रार्थना करें. हमारे राष्ट्र के लिए प्रार्थना करें. For our world. हमारे दुनिया के लिए प्रार्थना करें. That no one shall die. कोई ऐसा ना मरे. And go to hell. वो मर के नरक ना जाए. Because we know without Jesus Christ, the person will go to hell. और यीशु मसीह बिना एक व्यक्ति नरक चला जाए. But everyone will know the salvation. और हर व्यक्ति इस उद्धार को जाने. Receive Jesus Christ into his life. यीशु मसीह को अपने दिल में स्वीकार करें. And be completely saved. आप पूरी तरह से उद्धार पाए. Shall we pray? आइए प्रार्थना करें. स्वर्गीय पिता यीशु के नाम से हम प्रार्थना करते परमेश्वर. जैसे दाऊद ने कहा, यहोवा मेरा उद्धार करता है. प्रभु धन्यवाद. हम प्रार्थना करते हैं कि सबका उद्धार होवे. yes. इस जिंदगी में परमेश्वर बनने के पहले कोई भी बिना यीशु को जानकर मरे नहीं. yes, तो सभी व्यक्ति यीशु को जानेंगे. जो हॉस्पिटल में पड़ा है, जो बीमार है, जो रोगी है, जो पीड़ित है, जो भयभीत है, हर एक व्यक्ति परमेश्वर. yes. उन्हें सबको एक मौका मिले तो यीशु को जानकर जीने के लिए, यीशु को स्वीकार करने के लिए प्रभु. क्योंकि धरती के ऊपर स्वर्ग के नीचे और कोई नाम है उद्धार नहीं. yes. है 4:12 में लिखा है परमेश्वर. एक ही नाम है उद्धार है, उसका नाम है यीशु मसीह. हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, अंधकार के पट्टी 2 कुरिन्थियों 4:6 में जो शैतान ने बांधा है यीशु के नाम से उखाड़ कर फेंक देते लोग के जीवन से. और सबका उद्धार हुए, हमारे परिवार का, पति पत्नी का, बच्चों का, माता पिता का, भाई बहनों का, रिश्तेदार, पड़ोसी, हमारे स्टेट, हमारे नेशन, भारत देश के उद्धार होने दो प्रभु. यीशु के रक्त से धोने प्रभु, पूरा दुनिया का उद्धार होने दो प्रभु. yes, सब प्रभु, प्रभु यीशु को जान पर स्वर्ग जाए प्रभु. हमारा मुद्दा है प्रभु नर्क को खाली करे. yes. और प्रभु स्वर्ग को भरे परमेश्वर. yes. इस मुद्दा को आपने पूरा किया, धन्यवाद. हम विश्वास करते कि प्रभु सबका उद्धार हो गया प्रभु. जितने के लिए हम प्रार्थना करते दिन रात प्रभु, उनके और मजदूरों को भेज परमेश्वर. सेंड योर लेबरर्स, ताकि वो यीशु को जानेंगे, पहचानेंगे, स्वीकार करेंगे प्रभु. वो भी हमारे साथ प्रभु की आराधना करेंगे प्रभु. और कलीसिया में आएंगे. धन्यवाद राजा, आपने हमारे प्रार्थना को उत्तर दिया. धन्यवाद. ये प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, सुनो, ग्रहण कर. आमेन, आमेन, आमेन. कम, लेट्स गो टू द सेकंड पॉइंट. आइए दूसरी बात में जाएंगे. The word David said, "The Lord is my light." दाऊद कहता है, यहोवा मेरा ज्योति है. I shall not fear. मैं डरूंगा नहीं. Because light eliminates every fear. आज जब प्रकाश होता है, सारी डर निकल जाता है. From our life. हमारी जीवन में. Fear of sickness. बीमारी की डर. Fear of future. भविष्य की डर. What will happen to us? क्या होगा मेरे जीवन में? Fear of lack of money. आप पैसे की कमी घटी की डर. Lack of food. खाना का कमी घटी की डर. No house. घर नहीं है. Children's going in wrong ways.
बच्चे लोग गलत रास्ता में भटक रहे हैं। Every fear will be eliminated from our life. सारी डर हमारी जीवन से निकल जाए। When the light shines into our heart and mind. जब प्रभु यीशु मसीह की ज्योति हमारे दिल और मन में ज्योति चमकेगा। And we can live with boldness and courage. और हम फिर धैर्य और सामर्थ्य से जिएंगे। God's light gives us power to live. परमेश्वर की ज्योति हमें सामर्थ्य देता है। Shall we pray? आइए प्रार्थना करें। That God will be our light. ताकि प्रभु हमारा ज्योति है। And there shall be no fear, no darkness in our life. ताकि हमारे जीवन में कोई अंधकार नहीं, कोई डर नहीं। Apostle, lead us in prayer. हाँ, ये प्रार्थना करें। स्वर्ग पिता, धन्यवाद प्रभु जी। Heavenly Father, we thank you. आपने हमें ज्योति ठहराया। You made us a light. हमारे अंदर ज्योति दिया है। You have given us light inside. इसलिए हम धन्यवाद करते हैं प्रभु। Therefore, we thank you, God. ताकि ये ज्योति This light, वो मुझे सामर्थ्य देगा। It gives me power, वो मुझे आशीष करेगा। Gives me blessing, वो मुझे दिशा देगा। Gives me direction, हर वो व्यक्ति हमें देख रहा प्रभु जी। Everyone who is watching, इस ज्योति से भर जाए। Let them be filled with the light. ये ज्योति उनके ऊपर आया। Let the light come upon them. शाऊल के ऊपर जब परमेश्वर की ज्योति चमका। When God's light came upon Saul, पल भर में In a second, in the split of a second, हत्या करने वाला व्यक्ति, the murderer Saul, बचाने वाला व्यक्ति बन गया, became the savior Paul. प्रभु जी, मेरे ऊपर ये ज्योति है, let this light shine on me. I thank you. The light is shining. हमें जो सुन रहा उनके ऊपर ये ज्योति है, धन्यवाद. Let the light shine upon every viewer. हम दुनिया के लिए अंधकार, दुनिया के लिए ज्योति बन गया, धन्यवाद. Thank you for making us a light in this dark world. प्रभु जी, हम जब मुंह खोलेंगे, तेरी ज्योति चमकेगी. When we open our mouth, only light shall shine. मेरा प्रभु मेरा ऊपर ज्योति चमकाया है। God has made His light to shine upon. मैं किससे डरूं? Whom shall I fear? क्योंकि ज्योति मेरे ऊपर है। The light of the Lord is upon. वो मुझे सब कुछ देता है। He gives me everything. वो मेरा सोर्स है। He is my source. वो मेरी कमी घटी को निकाल दिए। He takes away my lack. वो मेरी हर जरूरत को पूरा करता है। He fulfills all my needs. धन्यवाद थैंक यू जीसस ये प्रकाश आपने दिया यू आर गिवन दिस लाइट आशीष किया धन्यवाद यू आर ब्लेस मी यीशु के नाम से मांगता हूं जीसस नेम में सुनो ग्रहण कर और सबने कहा आमीन एवरीवन सेड आमीन लेट्स गो टू थर्ड पॉइंट आइए तीसरे बात के लिए जाएं तीसरे विषय पे जाएं वी प्रे लाइक डेविड क्राइड आउट जिस तरह दाऊद ने रोया प्रार्थना की हम उसी तरह प्रार्थना करें One thing I desire of the Lord मैं प्रभु से एक बात चाहता हूं and that will I seek after मैं उसके पीछे खोजी करूंगा that I may dwell in the house of the Lord ताकि मैं प्रभु के घर में निरंतर वास करूं and be with him और हमेशा प्रभु के साथ बने रहूं we pray we pray आज हम प्रार्थना करें that we will always take the best part every day हर रोज मैं उत्तम भाग को चुनाव करूंगा like Mary I will sit at God's feet मरियम के समान मैं प्रभु के चरणों में बैठूंगा the whole day I will not go into the kitchen and work मैं पूरा दिन किचन में जाके काम नहीं करूंगा I will not sit at the social media मैं टीवी और मोबाइल पर नहीं बैठूंगा I won't sit in the mobile and talk to people और मोबाइल में बैठ के लोगों से बातें नहीं करूंगा while my God is waiting for me मेरा परमेश्वर मेरे लिए इंतजार कर रहा है Today onwards, आज से I want to discipline my life, मैं अपने जीवन को अनुशासन करता हूँ that I may spend time, hours and hours in God's presence, ताकि मैं प्रभु की उपस्थिति में घंटों घंटों बैठ सकूं everything will be fine. और तब फिर मेरी जीवन में सब कुछ भलाई होगा Take away the attraction to social media, oh God. और मेरी जो attraction है social media, mobile, TV के लिए प्रभु जी निकाल दे We'll pray for all this. आइए प्रार्थना करें स्वर्गीय पिता यीशु के नाम से हम प्रार्थना करते हैं जैसे दाऊद ने प्रार्थना किया yes. एक बार मैं मांगती हूँ प्रभु से और उसकी ओर मैं यत्न करता हूँ कि प्रभु के उपस्थिति में रहने के लिए उसके घर में रहने के लिए उसके भवन में रहने के लिए धन्यवाद yes. राजा आपने मुझे पुकारा है बुलाया है नाम लेकर ताकि मैं आपकी उपस्थिति में दिन रात बैठूं आपके साथ वचन पढूं प्रार्थना करूं आप प्रकाशन दे मुझे मुझसे बातचीत कर मैं आपके खोजी हूं मैं आपके प्यासा हूं प्रभु जो आपके भूखे और प्यासे आप उन्हें तृप्त करते हैं आपके वचन में लिखा है परमेश्वर हर पल आपके साथ बिताने के लिए मुझे मदद कर परमेश्वर हर पल परमेश्वर जब हम आपके उपस्थिति में आप हमारा शरण स्थान और गढ़ बन जाते हैं परमेश्वर किससे डरूं परमेश्वर आप ही हमारा सब कुछ है जैसे दाऊद आपके उपस्थिति में बैठता था उसके सारे शत्रु गिर जाता थे प्रभु और उन्हें आप उठाते थे उसी तरह हर पल हर क्षण आपकी उपस्थिति में बैठने के लिए आप मुझे आकर्षित कर रहे प्रभु बिठा रहे प्रभु धन्यवाद यीशु के नाम से मांगते सुनो ग्रहण कर आमेन आमेन आमेन
Shall we go to the fourth point? आइए चौथे बात पर जाएंगे. We will learn to thank God. हम प्रभु को धन्यवाद करें. David always sang praises to God. दाऊद हमेशा स्तुति किया प्रभु के लिए. Do you know when praises goes on into your house? आज जब आपके घर में स्तुति आराधना होती है. When you put songs or praises in your house. आपके घर में गीतों को लगाते स्तुति आराधना की. The atmosphere changes. आपके घर के माहौल बदल जाए. And everyone is blessed. और सब आशीष पाए. When you sit and grumble, जब हम बैठ कर कुड़कुड़ करेंगे, scream at each other, एक दूसरे पे चिल्लाएंगे, fight with each other, एक दूसरे से लड़ाई what करेंगे, happens? क्या होता है? You're tired. आप थक जाते हैं. Fearful. आप भर डर जाते हैं. Worried. आप चिंतित हो जाते हैं. Anxious. और फिर आप गुस्सा हो जाते हैं. So we'll tell God, we want to always thank you. और हम परमेश्वर से कहेंगे हमेशा हम आपको धन्यवाद देना चाहते हैं. Fill our heart with your praises. हमारी दिलों को तू अपनी स्तुति से भर दे. Fill our homes with your praises. हमारी घरों को तू स्तुति से भर दे. And everything will be fine. और सब कुछ अच्छा होगा, भलाई होगा. Apostle will lead us in prayer. आइए हम प्रार्थना करें. स्वर्गीय पिता धन्यवाद प्रभु जी. Heavenly Father, we thank you. हम निरंतर आपको धन्यवाद करते हैं. We'll always thank you, Lord. हम जहाँ जाएंगे आप धन्यवाद की भेंट को चढ़ाऊंगा. Everywhere we go, we'll give you sacrifice of praise. मेरे घर धन्यवाद से भरा है परमेश्वर. My home will be filled with thanksgiving. मेरे परिवार धन्यवाद से भरा है. My family is filled with thanksgiving. हम स्तुति आराधना करेंगे. We will always praise and worship you. हम आराधना करने के लिए इंटरेस्टेड होंगे प्रभु जी. Lord, we will be interested to worship you. दिन भर मेरे मन और दिल में एक ही गीत रहेगा. In my heart and mind, there'll be only one song. ताकि तेरी महिमा करें. That your name will be glorified. मुझे आशीष कर पवित्र. Lord bless me. पवित्र आत्मा आपके बिना मैं नहीं कर सकता. Holy Spirit, I cannot do this without मुझे you. भर दे. Fill me. मेरी जबानों में धन्यवाद की भेंट दे प्रभु. Fill my tongue with your praises and thanksgiving. हर वो बातें जो प्रभु मेरे लिए किया मैं उसके लिए धन्यवाद हूँ. For everything my God has done for me until now, धन्यवाद यीशु. I thank God. धन्यवाद पवित्र आत्मा. Thank you Holy Spirit. पिता परमेश्वर धन्यवाद. Thank you Abba Father. धन्यवाद आपने घर दिया. Thank you for my home. धन्यवाद आपने परिवार दिया. Gave me a good family. धन्यवाद आपने कलीसिया दिया. Thank you for my church. धन्यवाद प्रभु जी अच्छी पास्टर्स. Thank you for my pastors. अच्छे सह विश्वासी दिया. Thank you for my good believers. अच्छे दोस्त दिया. Good friends. अच्छे लोग दिया धन्यवाद. Gave me good family, good people. सारी बातों के लिए धन्यवाद. Everything I give अच्छा thanks. खाना दिया. Good food. अच्छा कपड़ा दिया. Good clothes. धन्यवाद यीशु. Thank you God. यीशु ही प्रभु है. Jesus is Lord. यीशु ही मसीहा. Jesus is यीशु के नाम से मांगता हूँ, सुनो आमेन. Have we agreed together? क्या हम मिलकर एक हुए हैं? When we together pray, जब हम मिलकर प्रार्थना करते हैं, God promises he will answer. परमेश्वर वादा करता है कि वो उत्तर देगा. Fifth point. पांचवें बात. To be always led by the Holy Spirit. हमेशा पवित्र आत्मा हमें अगुवाई करे. Galatians chapter 5 verse 16 says. गलातियों 5 उसका 16 कहता है. Walk in the spirit. आत्मा में चलो. You will never gratify the things of the flesh. आप इस शरीर के कामों को आप नहीं करेंगे. We like Hebrew 1:9 says. इब्रानियों 1:9 लिखा है. When Holy Spirit leads us. जब पवित्र आत्मा आपको अगुवाई करेगा. We will hate wickedness. आप दुष्टता की नफरत करेंगे. And love righteousness. और नीतिमत्ता को आप पसंद करेंगे. We will pray today. आज हम प्रार्थना करें. Holy Spirit, पवित्र आत्मा मुझे अगुवा कर. Lead me. मुझे चला. Into all truth. सब सत्य पर. And into the path of righteousness. अब प्रभु की नीतिमत्ता में चला. Hallelujah. Shall we pray? आइए प्रार्थना करें. स्वर्गीय पिता यीशु के नाम से जैसे yes. आपके वचन गलतियां 5:16 में लिखा है. हर वक्त आत्मा में चलने के लिए हमें मदद कर. yes, ताकि हम इस शरीर के अभिलाषों को हम पूरा नहीं करेंगे परमेश्वर. yeah. परंतु तो आपकी इच्छा हमारे जीवन देगी में पूरा होने दो. हम प्रार्थना करें जैसे दाऊद ने प्रार्थना किया. मुझे आपके मार्गों में चलना पवित्र आत्मा. आपके मार्ग निधिमाता के रास्ते में और परमेश्वर आशीष के रास्ते में मुझे चला. मैं उपलब्ध हूँ जैसा आप चलाएंगे. मैं चलने के लिए तैयार हूँ. धन्यवाद पवित्र आत्मा. यीशु के नाम से मांगते हैं. सुनो ग्रहण कर. आमेन. हालेलुया. What will we pray for ourselves? जो भी हम अपने लिए प्रार्थना करते हैं, also for you. वो आपके लिए भी होगा. You can also pray sitting there. उधर बैठ के आप भी प्रार्थना करें. These prayer points. ये prayer points को. The sixth point. छठा बात. As David said. दाऊद कहा. I believe in my God.
मैं अपने परमेश्वर पर विश्वास करता हूं। I will see the goodness of the Lord। मैं परमेश्वर की भलाई को देखूं। In the land of the living। और ये जीवित शहर में। When all things were going wrong। सब कुछ उसके जीवन में बुराई हो रही है। परेशानी। Sickness। बीमारी। Will you fear? क्या आप डरेंगे? Or like David said। और नहीं तो फिर दाऊद के समान कहें। I put my faith in God। मैंने अपना विश्वास यीशु पे रखा। That I will see the goodness of the Lord। मैं अपने जीवन में भलाई का देखूंगा। In these days। इन दिनों में। I will not fear। मैं डरूंगा नहीं। Apostle will pray for us। हम प्रार्थना करें। That we have faith in God। ताकि हम प्रभु में विश्वास करें। Mark 9:23 says। मरकुस 9:23 कहता है। All things are possible to those who believe। सब कुछ उनके लिए संभव है जो विश्वास करेगा। We pray for faith, we have faith for our healing। हम विश्वास करेंगे चंगाई के लिए। If you are sick, pray for the healing। आप बीमार है, विश्वास करिए चंगाई पाएंगे। For blessing, आशीष के लिए। Have faith for our family and children's blessings। हमारे परिवार और बच्चों की आशीष के लिए। Apostle lead us। आइए प्रार्थना करें। स्वर्ग पिता धन्यवाद। प्रभु जी, thank you। हम आपके चरणों में आते हैं। We come into your presence। दाऊद के समान। Like David। हम कहते हैं हम 100% तुझ पर विश्वास करते हैं। 100% we want to put our faith in you। जो विश्वास करेगा उसके लिए सब कुछ संभव है। Those who put their faith in you, everything is possible। हमारा विश्वास प्रभु पे है। Our faith is in God। और हमारा विश्वास प्रभु जैसा है। Our faith is just like God। वापस बोलता हूँ, मेरा विश्वास प्रभु पे है। My faith is in God। और दूसरा, मेरा विश्वास प्रभु जैसा विश्वास। Like God। धन्यवाद यीशु, आपने हमें विश्वास दिया। निरंतर मेरी जिम्मेदारी बनता है। It's my responsibility। मैं उस विश्वास को बढ़ाऊं। To increase my faith। तेरा वचन सुनने से। Hearing your word। तुझे मैं सुनने से। By hearing your word। मैं विश्वास में मजबूत होता हूँ। I become strong in my faith। ये सुबह 7-8 प्रभु जी सुनकर हम विश्वास में जागृत होते हैं। The word that I heard from 7-8 will increase my faith। प्रभु जी, मेरे विश्वास को तू बढ़ा। Increase my faith। ताकि मैं तुझ पर। That I can trust in you। जीवन भर। All the days of my life। विश्वास करो। I trust in you। मुझे सुनने वाला हर व्यक्ति चंगाई पाए। Everyone is watching me। I pray for healing। मुझे सुनने वाला हर व्यक्ति आशीष पाए। Let every person be healed। हमारी परिवार आशीष पाए। Let our families be blessed। हमारे बच्चे आशीष पाए। Let our children be blessed। हमारे पड़ोसी आशीष पाए। Let our neighbors be blessed। हमारा देश आशीष पाए। Let our nation be blessed। प्रभु जी, हमारे देश को तू आशीष। Thank for blessing our nation। सरकारों को तू आशीष। Bless our government। महिमा से भर दे। Fill them with your glory। हमारी कलीसिया को तू आशीष। Bless our churches। हमारे पास्टर्स लोगों को तू आशीष। Bless our pastors। परिवार को तू आशीष कर। Bless our family। सारी महिमा तुझे दे। We give you all the glory। यीशु के नाम से मांगता हूँ। सबने कहा, आशीष पाए तो तीन बार बोली आमेन। If you are blessed, say amen, amen, amen. Shall we pray for God to teach us to wait patiently on Him? आइए हम प्रार्थना करें, प्रभु जी हमें इंतजार करें धीरज के साथ आपके लिए रुक रुक कर इंतजार। 5:24 में लिखा है, He is faithful, जो विश्वास योग्य है, who has called us, जो हमें बुलाया है, He is faithful। वो विश्वास योग्य। He will do it for us। वो हमारे लिए करेगा। Romans 12:12 says। रोमियो 12:12 लिखा है। Rejoice in hope, आशा में आनंदित रहो। Be patient in affliction। और परिस्थितियों के बीच में धीरज रखो। And be continuous in prayer। और निरंतर प्रार्थना में बने रहो। So we pray for patience in afflictions। और परिस्थितियों के बीच में हम धीरज के लिए प्रार्थना करें। Like David will wait on the Lord। और दाऊद के समान हम प्रभु में रुके रहेंगे। Therefore we will not be defeated। इसलिए हम पराजित नहीं होंगे। We will not be tired। हम थकेंगे नहीं। We will not be fearful। हम डरेंगे नहीं। Hallelujah। Apostle lead us in prayer। आइए हम प्रार्थना करें। स्वर्ग के पिता धन्यवाद प्रभु जी। Father we thank you। हमें सिखाइए। Teach us। ताकि मैं इंतजार करूं। That I may wait on you। क्योंकि मेरा परमेश्वर। That my God। इंतजार करने वालों को। He will reward। उनकी जरूरतों को वो पूरा करता है। He will fulfill the needs of those who wait patiently। हमें विश्वास से भर कर। Filled with faith। विश्वास में आशा रखकर।
to fill with faith and hope. आनंदित करूंगा प्रभु जी. You will make us rejoice. हर परिस्थितियों के बीच में मैं जयवंत बनाऊंगा. In every situation, make me victorious. आप वो विजय के उत्सव में हमें लेके जाता. You will lead me in victorious procession. हर परिस्थिति में आप हमारी जीवन में खरा निकलता है. In every situation, you have been true to us. धन्यवाद यीशु. Thank you God. हमें रुकने के लिए, हमें इंतजार करने के, to help us to wait हमें patient, वेट करने के, to help us to wait ताकि हम जानता है, we know that मेरा यीशु मेरे लिए उत्तर ला रहा है. My God is bringing the answer. मैं भटकूंगा नहीं. I will not scatter. मैं लोगों की बातों को नहीं मानूंगा. I will not listen to people's word. मैं दुनिया की खबर में नहीं फंसूंगा. I will not be stuck up in evil report. मैं दुनिया की चीजों में नहीं प्रभु जी. मैं आपका इंतजार करूंगा. I'll wait on you. आप ही मेरा उत्तर है. You are my answer. आप ही मेरे सवाल का जवाब. You are the answer to my problem. धन्यवाद यीशु. Thank you Jesus. अब तक तूने चलाया. Till now you have. आगे भी तू चलाए. Further also you. अद्भुत तौर से. In an awesome. हर वो लोगों को तू आशीष. Bless every. आज हमारी मुंह से निकलने वाला. Every word. तेरी वचनों को तू से सामर्थ्य और शक्ति से भर दे. You fill it with power. अनेक गवाहियों को तू तैयार कर. Lord, bring lot of testimonies. यीशु ही प्रभु है. Jesus is Lord. यीशु ही मसीहा है. Jesus is Savior. यीशु के नाम से मांगता हूँ. In Jesus name. सुन और ग्रहण कर. Hear and answer. Amen. Amen. आज की प्रार्थना के समय खत्म हो गया. The time is over for prayer. आशीष सालवे के लिए धन्यवाद करता हूँ. We thank God for Ashish Salve. पिछले दिन वो लिखते हैं. He's written in the comment box. वो हम उनको chest pain हो रहे थे. He was having chest pain. सांस लेने में तकलीफ he हो रही. Could not breathe. जब हम प्रार्थना कर रहे थे. When we were praying. प्रभु उसे छुआ. God touched him. उसे चंगा किया. And healed him. बेटा प्रभु आपको बहुत आशीष करे. Son, God is blessing you. ऐसे कितने लोग आशीष पा रहे. There are many people who are blessed. अनेक लोग हम फोन करके बोलता बहुत अच्छा लग रहे वो वचन. Many people call us and tell me like the word that you share. मुझे सर में दर्द था. I was having मुझे छाती में दर्द था. I was having chest pain. प्रभु मुझे चंगा कर. God healed me. ये मेरा यीशु की कार्य है. This all is because जब of my Jesus. जब आप गवाही लिखता है. When you write the testimony. जब हम इधर बोलते हैं. When we praise God. God is happy in this. इसलिए आप लिखिए. So please write. प्रार्थना के द्वारा. Through prayer. आपको चंगाई. God will और आशीष मिला. God has blessed you. आपकी डर निकल गया. Your fear is gone. हमें लिख के बताइए. Write and let हम मिलके together प्रभु में आनंदित करें. We will rejoice in God. और हमारा प्रभु कितना खुश होगा. Our God will be so happy. और चमत्कार करें. He will do more blessings. आइए प्रार्थना करें. Let us pray. अभी आप कोई परेशानी है अपने मन में सोचिए. If you're worried, think in your mind. अगर आप बीमार है अपने ऊपर हाथ रखिए. If you're sick, place a hand where you're sick. प्रार्थना करेंगे. When we pray. प्रभु आपको चंगा करे. God will heal you right now. उससे पहले अगर आप आज तक यीशु मसीह को नहीं जानते. Before that, if you have not known salvation. आज तक आप यीशु के लिए जीने का निर्णय नहीं लिया. Till now you have not decided to live for Christ. आज आप निर्णय ले सकते. Today you can live for मेरे Christ. साथ ये प्रार्थना. Say this miracle. मेरा यीशु किसी से जबरदस्ती नहीं करता. My God doesn't force anybody. और आप अपना जीवन देगा. But if you give your life to God. अपनी इच्छा से. Through your own will. यीशु मसीह आपके जीवन में आए. God will come into your life. वो आपको आशीष करे. And he will bless you. इसलिए मेरे साथ बोलिए. Say this prayer with me. Say loudly. हे स्वर्गीय पिता. O heavenly Father. मैं आपके चरणों में आता. We come into your presence. जाने अनजाने में. Knowing and unknowing. मुझसे जो भी पाप. Whatever sins I have committed. मुझे तू क्षमा कर. Forgive me, Jesus. अपने लहू से. With your precious blood. Wash me. शुद्ध कर. Make me holy. पवित्र कर. Make me holy. आप मेरे लिए आए. You came for me. मारा गया. You died for me. दफनाया गया. You buried for me. जी उठा. You rose up again. आज मेरे लिए. Now you are alive for me. मेरे दिल में आ. Come into my heart. आज से. Today onwards. यीशु मेरा प्रभु. Jesus, you are my पवित्र Lord. पवित्र आत्मा. Holy Spirit. मुझे मदद. Help me. यीशु के नाम से. In Jesus name I pray. मानता हूँ सुन और ग्रहण कर. Hear and answer. आज सब ने कहा. And everyone said. Amen. Amen. अभी समय है आपका चंगाई आपकी चमत्कार. Now it's time for your healing. क्या विश्वास करेंगे? Will you believe it? अपने हाथों को उठाइए. Take your कोई hands. आपको देख रहा नहीं. Nobody is watching you. God is seeing you. यीशु मसीह आपको आशीष करे. God bless you. हे स्वर्ग पिता. हमें सुनने वाला watching अगर us, कोई भी बीमार है हम उन्हें नहीं जानता we don't know them. आप उन्हें जानते you know them. आप उस घर में you उसे छू कर Lord, come into their house and touch उस रस्ते में वो इन वचनों को सुन रहा है he's hearing उसे the word. छू कर दुष्ट आत्मा तेरे हाथ उनके ऊपर से take your hands out of their right life. Now out of their body तेरी अभिषेक मैंने Holy Spirit Prabhuji, the anointing flow तेरी अभिषेक हर जो को तोड़ता है your anointing वो अभिषेक breaks the yoke हर व्यक्ति को चंगाई देता है anointing heals every person आने वाले दिन the coming days गवाह होने दे many testimonies will come गवाह कर
जो हर व्यक्ति हमें देख रहा है, तेरी आशीष, let your blessing come upon me. मैं नहीं, आप करते हैं, because we are not doing it, you are the healer. Thank you, Lord. धन्यवाद यीशु. We give you glory. उनके जीवन में पैसे की जरूरत है. If there's any lack of money, आप पैसा दे कर आशीष. Don't give money, Lord. उनके जीवन में परेशानी है प्रभु जी. There's a lot of trouble in their life. आप छुटकारा दे. Give them a breakthrough. कर्ज में प्रभु जी. The many in debt. उनके कर्ज को निकाल दे. Take away the debt. कर्ज लेने वाला नहीं. They won't be borrowers, but lenders. धन्यवाद यीशु. Thank you, Jesus. यीशु के नाम से. In Jesus' name. मानता हूँ. सुनो ग्रहण कर. और सबने कहा. And everyone said. Amen. Amen. अब वक्त है आप जो नहीं कर पा रहे तो उसे करिए. जो नहीं कर पा रहे काम मिला विश्वास काम बिना मरा है जब हम काम करते हैं अभिषेक होता है God blessing comes. प्रभु आपको चंगा देते हैं anointing will heal you. चंगाई पाए तो नीचे दवाई दीजिए ताकि हम मिलकर उसमें खुशी मनाएं और हमारा प्रभु खुश होगा. पिता परमेश्वर का प्रेम, यीशु मसीह की अनुग्रह, पवित्र आत्मा की सौगंध सबों के साथ यीशु की मेघों में आने तक बने रहे. और सबने कहा आमेन आमेन आमेन. बोलो बोलो यीशु मसीह की जय जय जय.